क्या कर रही हो? आपके साथ खेल रही हूँ। अभी कटोरी आ रही है ना, फिर इसमें कलेक्ट करूंगी सारी। ओ वाह, कितना अच्छा वेदर हो रहा है। मेरे हाथ फ्रीज हो गया। ये देखो, कितने ठंडे। दिखाओ कितनी दम हुई। दैट्स नॉट इनफ। ये अंकल और कलेक्ट करिए। दिल है छोटा सा, छोटी सी आशा, मस्ती भरी